तो बाबा अस्सलाम वालेकुम। आप लोग जैसा जानते हैं कि जो है कादिर स्वीट हाउस के बगल में हम लोग 1 बजे तक वहीं दुकान लगाते हैं। बढ़िया निकाल के एक गान पकौड़ी रख दिया के बाद चले जाते हैं हमारे पास। मोहना भाई हमका का लेके आओ, कहीं चाय लेके आओ, पीबो, हमका जहर तो नहीं मिला? कहीं नहीं भाई, हम पी के दिखा दे रहे हैं, हमका दिखा दो भाई। फिर हम लोग पी लेते हैं, उसके बाद चले जाते हैं रोशन बाग। अब रोशन बाग में आगे आपको दिखाते हैं। अब ये है हमारी दुकान। अब दुकान पे आ जाते हैं हमारे भाई दिलशाद भाई। आगे आपको दिखाते हैं ये सदाब भाई हैं। ये गाड़ी किसकी है? सर मेरी ही है एक्चुअली। आप ही की है? कब लिया भाई? अली ये 2-3 महीना हुआ है। तो मिठाई उठाई खिलाएंगे? मैंने कितनी खिलाए, बेशक खिलाएंगे, शाम तक मिलिए मगरिब बाद। बेशक खिलाएंगे। मगरिब बाद इस बाद मगरिब बाद वहाँ स्वीट हाउस। वहाँ स्वीट हाउस में खिलाएंगे। कुछ बोलना चाहेंगे? बोलना कहेगा के दिए हरदम जलाना हम न छोड़ेंगे, ये नारा या रसूल अल्लाह लगाना।